यार पिंकी, कागज तो मैं 1 सेकंड में ही निकाल दूंगा। बस देखते जाओ, ये देखो निकल ही गया। हाँ तो साली, ये तो कोई भी कर सकता है। ये लेकर के दिखा तो मैं मानूं तुझे। अब बस देखते जाओ पिंकी, मेरा कमल धीरे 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 बस होने वाला है, होने वाला है। ये देखो पिंकी, अब दूसरा टास्क बताओ। अब देखती हूँ। ये ले, इससे तुझे वैल्यून उनको फोड़ना है। चल फोड़ के दिखा। पिंकी के सामने अच्छे अच्छों की पेंट गीली हो जाती है। यार पिंकी, तुम्हें लगता है बाबू भैया को कम समझ लिया है? पार्ट 2 देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों।